दोस्तों, क्या आपको पता है कि विश्व का सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ है? तो चलो आपको बताते हैं इसके बारे में। पृथ्वी पर सबसे बड़ा सक्रिय ज्वालामुखी हवाई का मौना लोआ है। यह प्रशांत महासागर से करीब 4170 मीटर ऊपर उठता है। यह दुनिया का सबसे बड़ा शील्ड ज्वालामुखी है। शील्ड ज्वालामुखी धीरे धीरे ढलान वाला पहाड़ होता है जो बहुत ज्यादा तरल लावा से बनता है। मौना लोआ पृथ्वी के सबसे सक्रिय ज्वालामुखियों में से एक है। 1843 के बाद यह ज्वालामुखी 33 बार फूट चुका है।